22 करोड़ की जनता हमारे मुख्यमंत्री मोदी को गंभीरता से लिया है कि देश हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री जी ने इस प्रदेश के प्रदूषण से मुक्ति के लिए, इस प्रदेश को, पर्यावरण को संरक्षित रखने के लिए जो अपील किया है, इस अपील की बुनियाद पर आज सारे लोगों ने मन बना लिया है कि 22 करोड़ जनता आज मुख्यमंत्री को लगा करके पूरे प्रदेश को हिंदुस्तान में सबसे पहला प्रदेश बनाएगा जो प्रदूषण से मुक्ति का मार्ग दिखाने का काम करेगा। इसलिए साथियों, मेरी आपसे अपील है, मेरी आपसे गुजारिश है कि मुख्यमंत्री जी इसलिए चिंतित है कि जिस तरीके से आज अपने कंधों पर, अपने हाथ में हम बिस्लरी का बोतल लेके चलते हैं, अगर आने वाले दिन में अगर हम